वो वसीले ऐसे बनाएगा कि तुम देखते रह जाओगे। जहाँ सब रास्ते बंद होंगे वहाँ रब रास्ता निकाल देगा। जो ख्वाब टूट गए अल्लाह उनसे बेहतर अता करेगा। मायूसी के अंधेरों में उम्मीद की रोशनी भेजेगा। तुम्हारी खामोश दुआएं भी सुनी जाएंगी। जो तुम्हारे हक में बेहतर होगा वही मिलेगा। रब जब देता है तो हिसाब नहीं करता। हर मुश्किल के बाद आसानी जरूर आती है। अल्लाह तुम्हें वहाँ से नवाजेगा जहाँ गुमान भी ना होगा। अल्लाह पर यकीन रखो, वक्त बदलने वाला है। तुम्हारे सब्र का फल बहुत खूबसूरत होगा। रब की रहमत तुम्हें हैरान कर देगी। वो टूटे दिलों को फिर से आबाद करता है। वो तुम्हें इज्जत भी देगा और सुकून भी।